बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज आपके लिए एक बहुत ही मज़ेदार रेसिपी लेकर हाज़िर हुई हूँ। ये है चिकन नहारी की रेसिपी। ये ख़ास तौर पे मेरे भाई नितिन की फरमाइश है इंडिया से। उन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की थी कि वो बीफ नहारी की रेसिपी नहीं देख पा रहे हैं, तो उन्हें मटन या चिकन में समझा दिया जाए इस रेसिपी को। तो आज आपके लिए ये वीडियो हाजिर है नितिन। उम्मीद है कि आपको पसंद आएगी। तो इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स हैं, चलिए आइए पहले उन्हें नोट डाउन कर लेते हैं। तो चिकन नहारी बनाने के लिए सबसे पहले चिकन लिया है मैंने 750 ग्राम्स। इसके अलावा इसके अंदर जाएगा नहारी का मसाला। ये मसाला मैं आपको सिखा चुकी हूँ पहले, ये सेम मसाला है, मैंने आज नया ताज़ा बनाया है बिल्कुल। और साथ में इसके अंदर जाएंगे 2 बे लीव्स यानी कि तेज़पत्ता। लहसुन अदरक का पेस्ट जाएगा इसके अंदर। लहसुन का पेस्ट जाएगा इसके अंदर 1 टेबलस्पून और अदरक का पेस्ट जाएगा इसके अंदर 1 टीस्पून। साथ ही इसके अंदर एक स्मॉल साइज़ की प्याज जो है उसे मैंने ग्राइंड कर लिया है, इसका पेस्ट इस्तेमाल कर रही हूँ। 4 टेबलस्पून इसके अंदर नॉर्मल जो हम रोटी के लिए आटा इस्तेमाल करते हैं वो इसमें जाएगा। और आज मैं नहारी जो बना रही हूँ वो मैं घी में बना रही हूँ, क्योंकि चिकन जो है वो बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही नाजुक सा गोश्त होता है। तो इसके टेस्ट को, इसके फ्लेवर को इन्हेंस करने के लिए कुछ चीज़ें इसके अंदर मैंने बीफ नहारी से अलग रखी हैं, जिसमें एक तो ये प्याज का पेस्ट है जो इसके टेस्ट को बहुत अच्छा करेगा, और दूसरे इसे हम घी में बना रहे हैं क्योंकि ऑब्वियसली उसके अंदर फैट कंटेंट भी बहुत कम होता है बीफ के मुकाबले में, तो ये घी में बहुत अच्छी बनती है। आप चाहें तो लेकिन इसको ऑयल में भी बना सकते हैं। इसकी गार्निशिंग के लिए हम लेमन यूज़ करेंगे, साथ ही अदरक जूलियन कटी हुई यूज़ करेंगे, थोड़ा सा हरा धनिया और थोड़ी सी चॉप की हुई हरी मिर्चें जाएंगी इसके अंदर। सबसे पहले हमने कढ़ाई को गर्म कर लिया है और उसके अंदर हम घी डाल देंगे। घी को मैंने पहले से मेल्ट किया हुआ है और उसके फ़ौरन बाद इसके अंदर चला जाएगा ये प्याज का पेस्ट, और इसको अब हम अच्छे तरीके से इतना भून लेंगे कि इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए। ये ब्राउन तो नहीं होगा लेकिन इसका थोड़ा सा कलर डार्कर साइड पे आ जाएगा। तो हम इसको इतना भून लेते हैं और फिर उसके बाद मैं आपको इसे दिखाती हूँ। तो प्याज आप देख लीजिए, मैंने अच्छे तरीके से इसको भून लिया है, इसका तमाम पानी खुश्क हो गया और थोड़ा सा ये डार्कर साइड पे आ गई है। तो अब ऐसे इसके अंदर मैं शामिल कर दूंगी लहसुन अदरक का पेस्ट। इसे भी मिक्स करती हूँ। 1 मिनट इसे भी भूनते हैं और फिर इसके साथ ही हम इसमें चिकन और मसाला भी ऐड कर देंगे। तो लहसुन अदरक को भी मैंने 1 मिनट के लिए भून लिया है। अब इसके अंदर चली जाएगी चिकन। तेज़ आंच के ऊपर इसको भी इसका कलर चेंज करने तक हम भून लेते हैं, ताकि इसमें से जो पानी रिलीज होता है वो भी ड्राई हो जाए और इसका कलर जो है वो चेंज हो जाए लहसुन अदरक के साथ भून के। तो चिकन को अच्छे तरीके से मैंने भून लिया है और इसका कलर चेंज हो गया है। जो इसका पानी रिलीज हुआ था वो तमाम का तमाम ड्राई हो गया है। अब इसके अंदर ये दोनों तेज़पत्ता इस्तेमाल डाल रही हूँ मैं। साथ ही मैं इसके अंदर डालूंगी 1, 2, 3, तकरीबन 3 से 4 टेबलस्पून। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना खाना पसंद करते हैं, तेज़ या हल्का मसाला पसंद करते हैं, उसके हिसाब से मैंने इसमें मसाला डाल दिया है। ये मैं आपको पहले बनाना सिखा चुकी हूँ। बीफ के लिए और चिकन के लिए दोनों के लिए सेम मसाला ही इस्तेमाल होगा, कोई इसमें डिफरेंस नहीं है। लेकिन फिर भी मैं आपकी सहूलत के लिए डिस्क्रिप्शन में तमाम जो इंग्रेडिएंट्स हैं उनको स्टेप बाय स्टेप लिख दूंगी। तो 1 मिनट हम इसको भी चिकन के साथ मसाले को भून लेते हैं। तो ये मसाला भी मैंने अच्छे तरीके से 1 से 1.5 मिनट भून लिया है। अब इसके अंदर मैं तकरीबन 2 गिलास के करीब पानी शामिल कर दूंगी।
और अब मैं इसे पकने के लिए रख दूंगी। तो इसे कवर कर देते हैं, एक जोश आने देते हैं और फिर मीडियम टू लो फ्लेम पे करके मैं इसे तकरीबन 20 मिनट के लिए पका लूँगी। चिकन को पकते हुए तकरीबन 15 मिनट हो गए हैं और ये तकरीबन 70% डन हो गई है। इस वक्त मैं इसके अंदर से ये तेज़पत्ता निकाल दूँगी और मैंने 4 टेबलस्पून में से तकरीबन 3 टेबलस्पून आटा जो है इसको घोल के रखा है। ज़ाया करने की देखिए ज़रूरत नहीं है, अगर कम पड़ेगा हम दोबारा डाल लेंगे, लेकिन एक दफ़ा घोल लेंगे तो फिर ये ज़ाया होगा अगर एक्स्ट्रा होगा तो। इसलिए इसके अंदर मैंने अभी सिर्फ 3 टेबलस्पून आटा जो है उसे घोला है, तो इसको साथ में शामिल करते रहेंगे। आप देख लीजिए इसके अंदर अभी 2 गिलास पानी में से काफ़ी 1 गिलास के करीब पानी अभी भी बाकी है। तो अब हम इसी के अंदर इसको डाल देंगे। मैंने इसीलिए आपसे कहा था कि लास्ट में जो है वो हमें देखना होगा कि हम कितनी ग्रेवी रखेंगे। फौरी फौरी हम इसको मिला देते हैं। तो ये देख लीजिए कि ये 3 टेबलस्पून जो है उसमें से भी तकरीबन हाफ टेबल स्पून के करीब थोड़ा सा बच गया होगा, तो 2 टेबलस्पून आई थिंक सो के इसके अंदर बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। ये मैंने मिला दिया। आप देख लीजिए इसको फौरन मिलाना है, कोई लम्प नहीं है इसके अंदर। अब इस वक्त इसके अंदर मैं वापस से 1 गिलास पानी शामिल कर रही हूँ क्योंकि ये काफ़ी गाढ़ा है और चिकन अभी कम्प्लीटली कुक नहीं हुई है। तो हमने फर्दर इसको 10 से 12 मिनट अभी आटे के साथ भी पकाना है। इस टाइम के ऊपर एक टिप आपको दे रही हूँ, अगर आप नॉन स्टिक में पका रहे हैं तो कोई मसले की बात नहीं है, लेकिन अगर आप नॉर्मल रेगुलर पैन में पका रहे हैं तो इस टाइम के ऊपर आप इसमें जोश आने के बाद नीचे तवा रख दीजिए और फिर इसको तवे के ऊपर मीडियम टू लो पे दम पे रख के पकाइए, वरना ये आटा जो है ये नीचे जल जाएगा और आपकी नहारी जो है वो ख़राब हो जाएगी। तो बस अब इसको जोश आने देते हैं। तो अब इसको जोश आ गया है, मैं इसे कवर कर रही हूँ और मीडियम टू लो पे करके इसे 10 से 12 मिनट तकरीबन और पका लूँगी और फिर उसके बाद मैं इसके अंदर नमक रख लूँगी। तो जनाब 15 मिनट और हो गए हैं और नहारी जो है वो बिल्कुल रेडी हो गई है। माशाल्लाह से बहुत अच्छी नहारी बनी है। अगर आपको लगता हो कि इसके अंदर रोगन यानी कि घी कम है तो 2 टेबलस्पून घी लेके उसे गरम करके उसमें 1 चाय का चमचा नहारी मसाला वापस से डाल के और इसके ऊपर आप भगार कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से ये परफेक्ट है बिल्कुल। तो मैं इसमें नहीं शामिल कर रही हूँ। चूल्हा मैं इसका बंद कर रही हूँ और अब हम इसे डिश आउट कर लेते हैं। तो नहारी को मैंने निकाल लिया है। अब इसे हम लेमन के साथ थोड़ी सी अदरक डालेंगे, थोड़ी सी हरी मिर्च डालेंगे इसके ऊपर और थोड़ा सा हरा धनिया डाल के हम इसे गार्निश करेंगे। आप भी अपने घर के अंदर ट्राई कीजिए, यकीनन आपको पसंद आएगी। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरा एक फेसबुक पेज है, उसे लाइक कीजिए, वहाँ आपको काफ़ी रिटन रेसिपीज़ मिल जाएंगी। मेरी वीडियोस के नीचे लाइक का बटन प्रेस करना मत भूलिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा मेरा एक डेली मोशन चैनल है, वहाँ मुझे फॉलो कीजिए और अपने कमेंट्स में अपने सजेशंस और अपने व्यूज़ मुझसे शेयर करते रहिए। इसी तरह मैं अपनी वीडियोस को, अपनी रेसिपीज़ को इम्प्रूव कर सकती हूँ। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।